सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ, नोटिफिकेशन आता। इस वीडियो में हम लोग इस पंप को डिसमेंटल करेंगे। इसमें आ रहा है साउंड और प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इस तरह बफिंग व्हील से इंपेलर को थोड़ा घिसेंगे ताकि बियरिंग और इंपेलर के बीच में जो पॉइंट रबिंग कर रहा है वो ख़त्म हो जाए और जो साउंड आ रहा है वो बंद हो जाए। इसी तरह से बियरिंग को इंपेलर शाफ्ट को वापस से बॉटम केसिंग में फिक्स करके दोनों साइड की बेरिंग फिक्स करके रोटेट करके चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे कोई साउंड है या नहीं है। वापस से साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है, तो इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है और इस तरह से जो साउंड का इशू था वो सॉल्व हो गया।